नमस्ते दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे फेसबुक पेज पर। आज के इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कैसे आप एक सबमर्सिबल पंप को 4 अलग-अलग जगह से ऑन ऑफ कर सकते हैं। इससे पहले यदि आपने हमारे पेज को अभी तक फॉलो नहीं किया है तो कृपया फॉलो कर दें और इस वीडियो को एक लाइक दें। तो चलिए शुरू करते हैं। ये था वायरिंग कनेक्शन। याद रहे, एक बार में एक ही घर से ऑन कर सकते हो। बाकी 3 घर का एमसीबी ऑफ रहेगा और 3 घर का इंडिकेटर जलता रहेगा। अगर मोटर बंद है तो चारों इंडिकेटर ऑफ रहेगा। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो हमारे फेसबुक पेज फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।